नहमदला रसूल करीबाद आज पंद्रवा पारा से दो रुख ज्यादा हो गए और चौदवा पारा आधा तिलावत किया गया तो चौदवें पारे में अल्लाह पाक ने जो आज पहली आयतें तिलावत की गई उनमें फरमाया कि वहीदाबुश्र अहद हो बिल खजु हो मुबत मुशरक़ीन और कुफ़ार फरिश्तों को अल्लाह त बेटियाँ कहते थे कि फरिश्ते अल्लाह तीन बेटियाँ हैं जबकि अल्लाह पाक कुरान पाक में जिक्र फ़रमा चुके हैं कुल हो वल्ला अहद अल्लासमद वलमूल वलम यकल्लु कुफुवन अहद और वो इन चीज़ों से पाक है ले सकम सही शही लेकिन वो अपने बदाकीदे की वजह से ये बात कहते थे तो अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला के लिए तो वो बेटियां तजवीज़ करते हैं और ख़ुद जब इन मुशरिकों को ये खबर मिलती कि तुम्हारे यहाँ बेटी की विलादत हुई है तो या तवारा मिन अकौमी मंसूर तो लोगों से छुपते फिरते थे यानी जब उन्हें यह ख़बर मिलती कि उनके यहाँ बेटी की विलादत हुई है तो इस ख़बर के मिलने से वो लोगों से मुंह छुपाते फिरते यानी इसको अपने लिए आर और ऐब समझते और ये सोचते कि क्या करें हम आया इस बच्ची को ज़िंदा दरगोर कर दें यानी ज़िंदा ज़मीन में दफन कर दें कतल कर दें क्या करें तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये तो सोचना चाहिए कि बच्ची को अपने लिए आर समझते हैं और अल्लाह ताला के लिए फ़रिश्तों को बेटियां कहते हैं कैसे कमाकल हैं और हदीस हदीशरी में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है फरमाया कि जिस औरत को सबसे पहले बेटी पैदा हो वो मुबारक और, औरत है वो बाबरकत औरत है जिसको पहली औलाद बेटी हो और फरमाया कि जिस घर में बेटी होती है अल्लाह ताला उस घर में रहमत का दरवाज़ा खोल देते हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी शख्स को बेटियों के साथ आजमाया जाए यानी ये तो अल्लाह का एक निज़ाम है यह बोली मै शाह इनासम व यह बोली मै शाह उ जकु जिसे चाहे बेटियाँ दे दे जिसे चाहे बेटे दे दे और यु हम जुकरानम व इनासा चाहे तो बेटे और बेटियाँ दोनों दे दे व यह जालुमै शाह वकीमा और चाहे तो कुछ भी ना दे तो ये तो अल्लाह ताला की मर्जी है तो फरमाया अगर किसी को अल्लाह बेटियों के साथ आजमाए यानी उसके यहाँ बेटियाँ हुई दो हुई तीन हुई फरमाया उसने उनकी अच्छे तरीके से तरबियत की और उन्हें अच्छी तालीम दी और सही वक़्त पर उनकी सही जगह रुखसती की शादी की तो आपने इरशाद फरमाया कल कयामत के दिन वो मेरे साथ यूँ होगा यानी फर्क मरातब तो होगा लेकिन होगा मेरे साथ और उस दौर में जब बेटियों को बाय से आर समझा जाता था और बेटियों को क़त्ल किया जाता था बेटियों का वजूद बर्दाश्त नहीं किया जाता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चार बेटियां थीं और बेटी से कैसे मोहब्बत की जाती है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाई हदीशी में आते है कि जब हजरत फातमत जहरा रजी अल्लाह तहा तशरीफ़ लाती तो आप खड़े होकर के उनको गले लगा लेते और उनको अपनी जगह बिठाते और कभी मदीना से बाहर जाना होता तो सबसे से आखिर में हजरत फातमत जहरा रजी अल्लाह तन से मिल कर फिर जाते और अगर बाहर से सफ़र से मदीना वापस आते तो सबसे पहले हज़रत फातमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तन हा के यहाँ तशरीफ़ ले जाते फिर कहीं और जाते और हज फातमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तन हा भी हजूर सलील वसलम से इसी तरह मोहब्बत करती थी तो इस्लाम ने दीन ने तो बच्चियों से मोहब्बत सिखलाई है कि अपनी औलाद में अगर बेटियाँ हों तो उनसे इसी तरह मोहब्बत करो जैसे बेटों से मोहब्बत की जाती है अल्लाह ताला हमारी हिफाज़त फरमाए बहुत सारे इलाक़ों में और ख़ास तौर पर जो दही इलाके हैं जहाँ तालीम नहीं है और अब तो शहरों में भी बहुत सारी जगहों पे ऐसा देखा जाता है कि बच्चियों को विरासत से महरूम रखा जाता है बच्चियों को विरासत में हिस्सा नहीं दिया जाता है याद रखें ये बहुत बड़ा गुनाह है ये अल्लाह ताला के हुक्म की खुलम खुला नाफरमानी है अल्लाह ताला ने बेटियों का माँ बाप के विरासत में हिस्सा रखा है जैसे बेटों का हिस्सा है ऐसे ही बेटियों का हिस्सा है इससे नहीं घबराना चाहिए बेटियों को मिल जाएगा तो हमारे बेटों का क्या होगा याद रखें पालने वाले अल्लाह हैं हम किसी को कुछ नहीं दे सकते अल्लाह ताला की तरफ से अगर किसी के लिए खैर के फैसले हो जाएं और हम उन्हें फकीर छोड़ के जाएं तो अल्लाह बाद में गनी कर देंगे और ऐसी मिसालें मौजूद हैं हज़रत उमर रहमतुल्लाह अलैह बावजूद इसके कि अमीरुल मोमिनीन थे बहुत बड़ी सल्तनत के मालिक थे अमीर थे लेकिन अपनी औलाद को कुल कायनात तो विरासत जो छोड़ के गए वो सवा सवा रुपया एक एक बेटे के हिस्से में आया सवा सवा रुपया अब देखें सवा रुपये की क्या औकात है ये छोड़ के गए लेकिन लोगों ने देखा वो नेक थे तकवे वाले थे अल्लाह ने उनके नेकी और तकवे की बरकत से बाद में उनकी औलादों को इतना नवाजा इतना नवाज़ा कि उनकी औलादें मस्जिदों के दरवाज़ों पर इधर उधर लाखों रुपया तकसीम करते थे और हसमर इबिनजीज़ रहमत ल जो बरदर नस्बती थे वो इधर उधर से बगैर किसी इम्तियाज़ के अपनी औलादों को लाखों करोड़ों का मालिक छोड़ करके गए कि हमारे बाद हमारी औलादें वो खूब ऐश करें तो लोगों ने देखा कि जो बरदर नस्बती थे उनकी औलादें मस्जिदों के दरवाज़ों पर भीख मांगती हुई नज़र आई और उमर इब्न अब्दुल अजीज़ रहमत की औलादें लाखों रुपया तकसीम करती हुई नजर आई उमर इबन अब्दुल अजीज़ रहा आल से एक बरदर नस्बती आखिरी वक़्त में तीन लाख दिरहम ला करके पेश किया जब उसको पता चला कि हमारा बहनोई जो है वो अपने बच्चों के लिए कुछ भी नहीं छोड़ के जा रहा तो वो तीन लाख दिरहम ला अब्दुल इबन रहमतुल्लाह रमत को दिए कि ये आपके हैं आपके बाद आपके बच्चों के काम आएंगे हजरत उमर इबन अब्दुल अजीज़ रहमत बहुत ही तारीखी और खूबसूरत जवाब दिया फरमाया कि अगर तो ये नेक होंगे तो इनके लिए अल्लाह ही काफ़ी है मुझे परेशान होने की जरूरत नहीं अगर ये नेक होंगे तो इनके लिए अल्लाह काफ़ी है उसके खजाने बहुत बड़े हैं और अगर ये ठीक नहीं तो फिर मुझे क्या जरूरत पड़ी कि मैं इनके लिए अपनी आखरत खराब करूँ और ये कहकर अपने बरादर नस्बती को तीन लाख द्रम वापस कर दिए कहा यह तुम्हें मुबारक हो मुझे हम ज़रूरत नहीं है ना मैंने इस माल को पसंद किया ना अपनी औलाद के लिए पसंद करता तो खैर बात यह हो रही थी कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने एक शाद फरमाया कि अगर अल्लाह ताला किसी इंसान को बहनों के साथ या बेटियों के साथ आजमाए और वो उनकी अच्छी तालीम तरबियत करे और सही मौके पर उन्हें रुख्सत करे और उनके साथ अच्छा बर्ताव रखे तो फ़रमाया कल क़यामत के दिन आपने शहादत की उंगली के साथ दूसरी उंगली को मिला के फरमाया कल वो क़यामत के दिन मेरे साथ इस तरह से होगा अगली आयत में अल्लाह पाक फरमाते हैं व इनबरा लिशारिबिन अल्लाह फरमाते हैं कि हम तुम्हें अपनी कुदरत के करिश्मे दिखाते रहते हैं ताकि तुम अल्लाह ताला की कुदरत को और उसकी रबूबियत को पहचानो अल्लाह फरमाते हैं कि कभी गौर करो कि जो तुम्हारा जानवर है गाय है भैंस है खिलाते हो तुम उसे चारा सब्ज़ उसका रंग है सिया उसका खून है सुरख उसका फजला है बदबूदार उसमें से सफेद दूध खुश जायका सेहतमंद ताकत बढ़ाने वाला तुम्हारे लिए कौन पैदा कर रहा है ही फरसिम फरसम मिल्ला बनन खाली शार ना उसमें जानवर की स्याही को रंगस रंगत को शामिल होने दे रहा है न फुजले के ताफन और बदबू को शामिल होने दे रहा है ना खून की अमेजस होने दे रहा है इन सारी आलाइशों से और गंदगी से तुम्हारे लिए साफ शफाफ दूध का इंतजाम करने वाला कौन है अल्लाह फरमाते हैं अगर सिर्फ इस बात पर गौर कर लो तो अपने अल्लाह को पहचान लो कि अल्लाह की ताकत कितनी बड़ी ताकत है

अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने शहद की मक्खी की तरफ वही की वब्बों का शहद की मक्खी की तरफ अब वही का एक मफहम तो वो है जो हम सुनते रहते हैं जैसे नबियों पर शर् वही नाजर होती है कुरान उतरा एक वही का माना यह होता है कि अल्लाह ने बतौर खास उसके दिल में डाल दिया कि आप ऐसा करें आप ऐसा करें जानवरों में से और किसी जानवर के बारे में ये नहीं आया कि अल्लाह पाक ने उसके लिए उसकी तरफ वही की। ये सिर्फ शहद की मक्खी के लिए आया कि अल्लाह पाक ने उसकी तरफ वही की। और उलमा ने लिखा कि जितने भी जानवर हैं उन जानवरों में शहद की मक्खी को जो इम्तियाज़ हासिल है वो किसी जानवर को भी नहीं है शहद की मक्खियों में एक मक्खी मलका कहलाती है जो साइज़ में साख्त में थोड़ी दूसरियों से मुख्तलिफ और बड़ी होती है ये मलका कहलाती है यानी बादशाह कहलाती है और ये 6000 हज़ार से 12000 हज़ार अंडे देती है ये मक्खी और फिर कुछ मक्खियों की इसने ड्यूटी लगाई होती है वो दरबान और चौकीदार का काम करती हैं और वो जो छत्ता होता है उस छत्ते के जो खाने होते हैं वो बीस हज़ार से तीस हज़ार खाने अक्सर वेशतर होते हैं और वो मोम से बनाती हैं तो कुछ मक्खियों के जिम्मे ये काम कर लगाती है कि भी आपने इसकी हिफाजत करनी है और कुछ के जिम्मे ये काम लगाती है कि आपने इस छत्ते को तामीर करना है और कुछ के ज़िम्मे ये काम होता है कि वो हर वक्त उस छत्ते के इर्द गिर्द रहती हैं जो कोई मक्खी इधर उधर से गंदगी से बैठकर कोई चीज़ लेके आती है तो उसको अंदर नहीं घुसने देती बाहर ही कतल कर देती हैं और कुछ मक्खियों के जिम्मे ये हो लगाती हैं कि वो बच्चियों बच्चे जो बच्चे होते हैं उनका ख्याल रखती हैं उनकी देखभाल करती हैं और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि हमने इस मक्खी को वही करके बतलाया कि आपने ऊंची जगह पर लगाने हैं जहां आलूदा फिजा ना पहुंच सके पहाड़ों पर दरख्तों की चोटियों पर ताकि साफ़ शफाफ हवा पहुंचे और कुछ मखसूस मक्खियाँ होती हैं जो रस चूसती हैं और फिर उस रस को शहद की सूरत में मुंतकिल करती हैं जो उनके बच्चों के काम आता है और हमारे काम आता है जिसे अल्लाह पाक ने फरमाया है फी शिफा उन्नास इसमें लोगों के लिए शिफा है और अल्लाह फरमाते हैं कि फिर हमने इन मक्खियों के लिए फिजा में रास्ते मुतन कर दिए कि मक्खी जो है वो मीलों मील दूर मीलों मील दूर रस चूसने के लिए जाती है बगैर भूले भटके फिजा में जो उसके आने के और जाने के रास्ते मुतन हैं उन रास्तों से अपने छत्ते पर पहुंचती हैं तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये हमारी कुदरत के करिश में है और मक्खी उसमें जहर है यानी अगर मक्खी काट ले तो किस कदर तकलीफ है और सूजन और वर्म होता है उसमें जहर है लेकिन अल्लाह ताला उसके ज़रिए से हमें शहद अता फरमाते हैं और इसमें शिफा है और फिर शहद बड़ी का जायका अलग बड़ी मक्खी के शहद का जायका अलग छोटी मक्खी के शहद का जायका अलग सर्दी के ज़माने के शहद का जायका अलग और गर्मी के ज़माने के शहद का जायका अलग पहाड़ी इलाके के शहद का जहर ज़ा और और जो सरसब्ज व शादाब इलाके हैं वहाँ के शहद का जायका और अलग है रंग अलग अलग हैं तो अल्लाह फरमाती हैं फी ही शिफा उल्लिनास, इसमें हमने लोगों के लिए शिफा रख दी एक साहब हजूर आलाम की ज़िंदगी में आपकी हयात में बीमार हो गए आपने फ़रमाया कि भाई, इसको शहद पिलाओ शहद पिलाओ कोई बीमारी थी तो उन्होंने शहद पिलाया कहने लगे यारसल्ला शहद पिलाया तो इससे इनका पेट चलने लगा यानी मोशन होने लगा आपने फरमाया और पिलाओ उन्होंने और पिलाया कहा यार यारस मोशन फरमाया और पिलाओ और पिलाया जब चौथी मरतबा पिलाया तो अल्लाह ने सेहत दे दी अल्लाह ने सेहत दे दी आपने शरमाया अल्लाह का कुरान सच है हक है तुम्हारे भाई का पेट झूठा हो सकता है अल्लाह का कुरान झूठा और हदीसे में आता है आप अलैहि वसल्लम का इशाद है फरमाया अगर कोई शख्स तीन दिन मिशका शरीफ की हदीस है फरमाया तीन दिन कोई आदमी महीने में तीन दिन नहार मुँह कुछ शहद खा ले कुछ शहद खा ले एक चम्मच या दो चम्मच मिकदार नहीं आई बस ये बतलाया किार मुँह तीन दिन अगर कोई शहद खा ले हर महीने में तीन दिन खा ले तो अल्लाह ताला उसे बड़ी बड़ी बीमारियों से महफूज रखेंगे अल्लाह ताला उसे बड़ी बड़ी बीमारियों से महफूज रखेंगे अगले पारे में अल्लाह पाक ने शुरू की आयतों में मेराज का ज़िक्र फरमाए हैं और असरा का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अल्लाह ताला की तरफ़ से बैतुल्ला से बैतुलस तक और बैतुलमकदस से आसमानों तक की सैर कराई गई इसके दो हिस्से हैं एक हिस्सा जो बैतल्ला से बैतुलस तक है इसे असरा कहते हैं और एक हिस्सा जो है वो से आसमानों तक अरश मोराज तो कहते हैं तो अल्लाह पाक ने इसका जिक्र फ़रमाया अगली आयात में अल्लाह पाक ने वालदेन का हक जिक्र फ़रमाया व कज़ा रबूल तबदुल्लिया फरमाया कि की इबादत के बाद सबसे बड़ा हक माँ बाप का है आपने इरशाद फरमाया कि वालदेन अगर कोई तुम्हें काम कहते हैं तो फौरन उसको करो और कोशिश करो फला उफिम वला तनहरुमा वक़ुल्लहुमा कौलन करीमा वहुम जना हजुलरमा माँ बाप के सामने हर वक्त अजरा शफकत और मोहब्बत तुम्हारे कंधे झुके रहे हैं अपने कंधों को उनके सामने झुका के रखो और उनके सामने कोई ऐसा इजहार ना करो जो उनकी दिल शिकनी का बायस हो जो उनकी तकलीफ़ का बायस हो उनकी खिदमत और आप अलैहि वसल्लम का इर्शाद है फरमाया माँ बाप की खदमत अल्लाह इसका बदला दुनिया में ही अता कर देते हैं आखरत में तो है ही अगर कोई इंसान माँ बाप को खुश रखता है अल्लाह उसकी ज़िंदगी में भी बरकत देते हैं नेम तो मिसिन भी नवाज देते हैं और अगर खुदा न खास्ता माँ बाप को परेशान करता है दिल दुखाता है तो उसकी गिरफ्त आखरत में तो होगी ही दुनिया में ही उसका मजा चखा देते हैं तो बहरहाल इन आयतों में माँ बाप के अखला उनकी इता तो फरमा बरदारी उनकी खिदमत का जिक्र है इससे अगली आयतों में अल्लाह फरमाते हैं वला तख्तलोलादियत इमलाक अपनी औलादों को मुशरिकी ने मक्का वो लड़कों को भी कत्ल कर देते लड़कियों को भी कत्ल कर देते थे इस वजह से कि इन इनको पालेगा कौन इनको पालेगा कौन अल्लाह फरमाते नाहया कतला हूँ कान तुम्हें भी हम रिजक दे रहे हैं इन्हें भी हम रिजक देंगे जो अल्लाह तुम्हें पाल रहा है उसके लिए इनका पालना क्या मुश्किल है अल्लाह ताला समझने की अमल करने की तोहफ़े का ताखन अल्हदिल्ल रबलमत वल वसलमअ सयमसली महमदिन नबी वाली वबी वबारिक वसलम वही रबरम अयल् जो कुछ कहा सुना गया अपनी बारगह में कबूल फ़रमा कमी कोताहीयों को, को मुआफ़ फरमा आमाल में अखलास पैदा फरमा अपनी रज़ान सि फरमा इस माह मुबारक के एक एक लम्हे की कदरदानी की तोहफे का फरमा इस माह मुबारक में और फिर पूरी ज़िंदगी हर किस्म के गुनाह से हमारी हिफाज़त फरमा सुबह नब का